आज चिंकी का मैगी चुरा कर खाने में मजा आ रहा है। अरे दादा रे, ये चिंकी कहाँ से आ गई? ओए चिंटू, चुपचाप से मेरा मैगी निकाल। अरे मैंने तुम्हारा मैगी नहीं चुराया है। अच्छा लगता है, तुम ऐसे नहीं मानोगे। तुम्हारा अच्छे से इलाज करवाना पड़ेगा। कुछ भी कहो, चोरी का मैगी। बेटा, मैं लक्ष्मी माता हूँ। अगर चाहता है अपने जीवन की तकलीफें दूर करना तो इस वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर और कमेंट में जय लक्ष्मी माता लिख। खाकर मजा आ गया। अरे कल्लू भैया, इसी ने मेरा मैगी अपने तरबूज में छुपाया है। ओए छोटा पैकेट, तूने चिंकी का मैगी क्यों चुराया है? अरे भैया, मैंने मैगी नहीं चुराया है। रुक, अभी पता चल जाएगा। अरे चिंकी, इसमें तो कुछ भी नहीं है, लेकिन अगली बार तू नहीं बचेगा। दोस्तों जल्दी से एक लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।